एक बार करके एतबार लिख दो, कितना है मुझसे प्यार लिख दो। तरस रहे हैं बड़ी देर से, इस बार अपनी मोहब्बत का इजहार लिख दो। ज्यादा नहीं लिख सकते तो मत लिखो, मोहब्बत भरे लफ्ज दो चार लिख दो। एक बार लिखो मोहब्बत है मुझे तुमसे, फिर यही लफ्ज 100 बार लिख दो।